दुनिया की ऐसी कुछ ब्यूटीफुल नेचुरल वंडर्स है जो मैं आपको बताऊंगा। नंबर 1, ग्रैंड कैनियन। ये दुनिया का सबसे बड़ा और गहराई कैनियन है जिसकी गहराई 1.6 किलोमीटर है। नंबर 2, ऑरोरा बोरिलिस। ये दुनिया का सबसे सुंदर और रहस्यमय प्राकृतिक प्रदर्शन है जो उत्तरी ध्रुव में दिखाई देता है। नंबर 3, विक्टोरिया फॉल्स। ये दुनिया का सबसे बड़ा और सुंदर झरना है जिसकी ऊंचाई 100 मीटर है। नंबर 4, ग्रेट बैरियर रीफ। ये दुनिया का सबसे बड़ा और सुंदर कोरल रीफ है जो ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। नंबर 5, माउंट एवरेस्ट। ये दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है जिसकी ऊंचाई 8848 मीटर है।